हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय सेकंड ब्लॉग। होप यू फर्स्ट ब्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। फर्स्ट ब्लॉग के अच्छा सपोर्ट मिला। आप ये भी देखिए, ये भी अच्छा है, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। बेहतरीन लुक है, अच्छी तरह की रोड है, ग्रीनरी है। वाटरफॉल को जा रहे अपन, समझ रहे होंगे वाटरफॉल तो कैसा रहता। खाली तुम देख के कोमा क्वारंटी हो जाना। खाली चलो अब बता। लगाने के कर लेके तू घूम के जाना है। क्या बोलते थे, सामने अब घाट आई, देखो ये घाट चढ़ना है अपने को। ये घाट पे फोटोज नॉट अलाउड, क्योंकि ये घाट पे बबरा शेरा है कहते तो क्या बोले बीच में उतरना ही नहीं, गाड़ी चलती है तो वहीं जाके उठना जब अपना डेस्टिनेशन है। तो ये अपन जा रहे भाई, तो देख के ड्राइव करना रहता। अब आगे आता है गाँव, ये गाँव में घुस गए या जाते कि टूल गेट के जैसा बने हुआ है, टूल ले लेके जाना है समझो। ये आ गया अपना मल्लेला तीर्थम वाटरफॉल, ये एकदम गार्डन के जैसा बने हुआ है। ये टिकट प्राइस है, ये अपन जा रहे हैं, पूरा बेहतरीन लुक है, फोटो शूट भी अच्छा कर ले सकते हैं। अब आगे जाके टिकट ले लेना अपन, दे भाई टिकट दे के खींच के ले लेना। पहले हैदराबाद ही अपन 450 सीढ़ियाँ, अच्छा गिर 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 करके उतर जाना। क्या बोलते सर, ऐसा उतरना मालूम ही नहीं होना। 450 बोल के ऐसा दिख रहा है, देखे तो आहा दिल गार्डन गार्डन वगैरह, ग्रीनरी पूरी बेहतरीन लुक है। खाली देखो जी, देख के कोमा क्वारंटी हो जाना। ऐसा है ग्रीनरी, पूरा हरा भरा जंगल। अब आगे गए बस वाटरफॉल है अपना, खाली देख के आहा आहा बोलना वाटरफॉल। चलो अब बताता हूँ आगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। फाइनली हम आ गए हैं वाटरफॉल के पास। आइए आप सब कुछ जाते हैं। Hey guys, like, comment and share. Don't forget to subscribe mohdsameermark vlogs. कैसा दिखा ब्लॉग आपको कमेंट सेक्शन में बताइए। लाइक करिए, शेयर करिए और कुप्पा सपोर्ट करो भाई। क्या बोलते हैं, कुप्पा सपोर्ट करो।